जंगल में बारिश का मौसम चल रहा था। उसी जंगल में मीठी नाम की चिड़िया रहती थी। वो पेट से थी, इसी वजह से बारिश आने के पहले वो अपना पक्का घोंसला नहीं बना पाई। इसीलिए वो बारिश से परेशान हो रही थी। बारिश का मौसम तो आ गया है, मुझे अपना पक्का घोंसला बना लेना चाहिए था। अब मैं क्या करूं? बारिश का पानी तो सीधा घोंसले में जमा हो रहा है। लगता है मुझे किसी की मदद लेनी ही चाहिए। मीठी कुछ अनाज लेकर वो घोंसला छोड़ देती है और किसी से मदद लेने चली जाती है। उड़ते उड़ते वो कम्मू बुआ के घर के बाहर आ गई और उन्हें आवाज लगाने लगी। बुआ जी, दरवाज़ा खोलिए, मुझे अपने घोंसले में ले लीजिए, बाहर बहुत बारिश हो रही है। अरे यार, कौन है? कोई आराम से सोने भी नहीं देता। जाने दो, अगर अभी दरवाज़ा खोलूंगी तो इसे घर के अंदर लेना होगा। अभी सोने का नाटक करती हूँ। अरे, लगता है बुआ जी सो रही हैं, मुझे उन्हें परेशान नहीं करना चाहिए। मीठी वहां से चली गई। हा, कैसे पागल बनाया। मीठी बारिश में उड़ते उड़ते कौवे के घर आ गई। गोरी, ओ गोरी जी, उठिए और मुझे जरा कुछ खाने के लिए दीजिए। तुम्हें पता भी है मुझे कब से भूख लगी है? हाँ, तो मैं क्या यहाँ पंच पकवान खाकर बैठी हूँ? मैं भी तो भूखी ही हूँ। अरे तो दो ना खाना, हम दोनों मिलकर खाते हैं। अच्छा, यहाँ क्या अनाज हमारे घर में उगता है? यहाँ अनाज का एक दाना भी नहीं है, कहाँ से दूँ तुम्हें खाना? अरे ये बारिश भी रुकने का नाम नहीं ले रही। काश अनाज खुद चलकर हमारे घर आता और दरवाज़ा खटखटाकर कहता, दरवाज़ा खोलो लल्लू, मैं आ गया हूँ तुम्हारे पेट में जाने। तभी दरवाजे पर किसी ने दस्तक दी। वाह वाह लल्लू जी, जरा जाकर देखिए तो कहीं ऊपर वाले ने आपकी बात तो नहीं सुन ली। लल्लू भैया, दरवाज़ा खोलिए। अरे धत, तुम यहाँ क्या कर रही हो? अरे लल्लू भैया, मुझे अपने घोंसले में ले लीजिए, बाहर बहुत बारिश हो रही है। बारिश की वजह से मेरे घोंसले में पानी जमा हो रहा है। बारिश खत्म होते ही मैं अपना दूसरा घोंसला बना लूंगी। तभी लल्लू को मीठी के पास एक अनाज की पोटली दिखाई दी। अरे वाह, वो अनाज! रुको रुको मीठी, मैं तुम्हें घर में जरूर लूंगा, मैं अभी आता हूँ। लल्लू घर में चला गया। अरे गोरी, बाहर तो मीठी आई है हमसे मदद मांगने, हम उसे घर में ले लेते हैं। क्या कहा? तुम्हारा दिमाग तो ठिकाने पर है ना? ये हमारा घोंसला है, पंछियों की धर्मशाला नहीं। अरे पूरी बात तो सुनो, उसके पास अनाज की पोटली है, हम उसे घर में ले लेंगे और फिर उससे अनाज छीनकर उसे 9-2-11 कर देंगे। अच्छा, ये कि ना फायदे की बात। प्लान तो अच्छा है, वैसे तुमने बड़े दिनों बाद अपने दिमाग का इस्तेमाल किया है। कौवे की सारी बात मीठी सुन लेती है। अरे बाप रे, ये कौवे तो मेरा अनाज छीनने का प्लान बना रहे हैं, मुझे यहाँ से जल्दी निकलना होगा। मीठी वहां से चली जाती है। हाँ हाँ, चलो चलो, हम अभी उसे बुलाते हैं। अरे ये चिड़िया कहाँ गई? कहाँ गई ये मीठी? कहीं भाग तो नहीं गई? अरे लगता है उसने हमारी बात सुन ली। सत्यानाश, इसे कहते हैं गरीबी में आटा गीला होना। इधर मीठी एक पेड़ पर थक कर बैठ गई। अरे बाप रे, आज तो मुसीबतें खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही थी। अब मुझे अपना नया घोंसला बना लेना चाहिए, वरना कहीं और मुसीबत ना आ जाए। तभी मीठी को उस पेड़ पर लगे हुए बड़े बड़े कटहल दिखाई देते हैं। तभी मीठी को एक तरकीब सूझती है। अरे वाह, ये कटहल कितने बड़े बड़े हैं। हाँ, मैं इस कटहल का घोंसला बना सकती हूँ। ये कटहल मेरे लिए एकदम सुरक्षित है। मीठी ने कटहल को अंदर से खोखला कर दिया और उसी में अपना घोंसला बना लिया। कुछ दिनों बाद चिड़िया ने एक अंडा दे दिया। तभी वही शिकारी शिकार की तलाश में उस पेड़ पर आकर बैठ गया। अरे मैं तो शिकार ढूंढते ढूंढते थक गया, अब लगता है मैं भूखा ही मर जाऊंगा। उस दिन वो चिड़िया मेरे झांसे में आई थी, लेकिन वो भी मुझे बेवकूफ बनाकर भाग गई। हाय रे मेरी फूटी किस्मत, अब ये कटहल भी तो नहीं खा सकता, मांसाहारी जो ठहरा। धात तेरी की। चील को ना ही कटहल का घोंसला दिखाई दिया और ना ही चिड़िया। वो वहां से चला गया। चिड़िया अपने कटहल के घोंसले में सुरक्षित रहने लगी।